देखो ये बंदा फोन में इतना मगन होता है कि ये अपना बैग कब डस्टबिन में फेंक देता है इसे पता ही नहीं चलता। और कुछ देर बाद पता चलता है तो ये बंदा इस लड़की को बुलाता है और कहता है कि इसमें मेरा बैग गिर गया है, क्या तुम निकाल दोगी। तभी ये लड़की इसके पर्स को निकाल कर और इसे साफ करके देती है। फिर ये बंदा भी इसके ही कपड़ों में इसको साफ करने लगता है और कुछ कदम चल के पीछे देखता है तो ये लड़की अभी भी इस डस्टबिन में कबाड़े को निकाल रही थी। तभी ये लड़का इसके पास जाता है और कुछ पैसे देता है जिसे ये लड़की लेने से मना कर देती है, लेकिन ये लड़का पैसों को वहीं फेंक कर चला जाता है। क्या लड़के ने सही किया, कमेंट में जरूर बताना।